मेरी बात सुनिए डैड। यस बेटा। मैं शादी करना चाहता हूँ डैड। आखिर तुझे कौन पसंद आ गई? वो एक बहुत ही मशहूर लड़की है डैड, कच्चे बादाम वाली, अंजलि अरोड़ा। तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? बेहूदगी से नाचने वाली को तो इस घर की बहू बनाएगा? आखिर तू जानता ही क्या है उसके बारे में? यही कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। अरे प्यार तुझे कच्चे बादाम से नहीं, उसके पक्के गोदाम से हो गया है। अरे ऐसा कुछ नहीं है डैड। ओ कम ऑन बेटा, भूल जाओ उसे। अब तो वो बादाम फ्राई भी हो चुका है। मैं शादी करूंगा तो सिर्फ उसे लड़की से, वरना आपके और आपके घर की इज्जत नीलाम कर दूंगा। क्या करेगा? रानू मंडल को भगा ले जाऊंगा।